सब गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज फिर से बारिश हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैं आपको पीछे कैमरा करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो गाइस वो आप देख सकते हैं भाई, बहुत सारा पानी आ चुका है भाई। हम थोड़ा हम वीडियो दिखा देता हूँ आपको मैं वीडियो में कि मतलब कितना पानी हुआ है। एक ये वाली जगह है, तो गाइस ये वाली है दूसरी जगह। भाई इतना पानी छलांगे मार के आना पड़ रहा है। तीसरी जगह मैं आपको दिखाता हूँ जहाँ पानी है। 2 मिनट रुके भाई। तो गैस ये है वो जगह जहाँ पे तीसरी जगह जहाँ पानी है। और गैस मेरे सब्सक्राइबर मिले हैं, मैं उनसे बात नहीं करना चाह रही क्योंकि मैं भाई अभी उन्होंने आपको शायद आवाज़ आई हो, कहे थे वाह भाई मोहित ब्लॉगर आया। तो गैस ये देख सकते हैं आप, ये भी यहाँ ये चौथी जगह है, नहीं फिर 35वीं जगह। और यहाँ पे तो भाई फुल पानी भरा है। यहाँ पे कोई बंदा गलती से आ जाए ना मर जाएगा। ये भाई देख लो, वो मस्जिद देख लो आप, वहाँ तक है भाई सीधा। मुझे भाई आप ये दीवार आप देख सकते हो, इसके ऊपर चढ़ के जाना पड़ रहा है। तो गाइस भाई ये देख लो भाई, मैं भाई तुम लोगों के लिए भाई पता नहीं क्या क्या करना है शुरू हो जाता हूँ। वो किले होते हैं ना भाई, मतलब लिज़ार्ड मतलब डायनासोर से होते हैं, है ना, इतने लंबे सारे बिल्ली जैसे। और मुझे भाई उनसे बड़ा डर लगता है। वो बारिश में आ जाते हैं, मेरा सेकंड मम्मा हो जाए। भागो भागो भाई, दीवार के ऊपर चढ़ के भाग जा रहा हूँ मैं तो बचा भाई। तो गाइस ये है भाई वो हमारे बेंच हैं जहाँ पे हम बैठते हैं। ये बेंचेज हैं, कोई बंदा थक गया और हम यहाँ पे आके बैठ जाते हैं। हम भी भाई थोड़ा बहुत थक गए हैं, वो लग बैठ जाते हैं। ये पे गिल्ली है भाई। तो गाइस जब तक हम यहाँ बैठे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब सारा कुछ कर दें। गाइस लाइटनिंग गिर रही है। नो वे गाइस लाइटनिंग गिर रही है। अल्लाह बचा ले, अल्लाह बचा ले भाई, लाइटनिंग गिर रही है। आप देख सकते हो भाई ऊपर कितना भाई है, मतलब ये देखें भाई ऊपर कितने सारे बादल हैं। वीडियो में नहीं नज़र आ रहा होगा लेकिन भाई वैसे बहुत ज़्यादा बादल हैं भाई, बहुत ज़्यादा है, मतलब लिटरली भाई बहुत ज़्यादा है। मुझे मतलब भाई इतना डर लगा है, मतलब इतना डर मुझे कभी नहीं लगा। भाई बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है। मेरे पापा भाई कॉल कर रहे हैं इसलिए उनकी नहीं मैं लाऊंगा बीच में। वो कहते हैं वीडियो में मतलब नहीं लाना यार, मैं भी छोटा वीडियो बनाऊंगा, जब बड़ा होऊंगा तब तो कोई टेंशन नहीं है। तो गाइस ये अब मैं अपने घर के सामने आया हूँ। बाबा यहाँ रोड के ऊपर खड़े होकर बात कर रहे हैं। मैं आपको बाकी जगह दिखाता हूँ, ये तो कुछ भी नहीं, ये तो अभी ट्रेलर है। दूसरा मैदान आपको दिखाता हूँ, ये चेक करते जाएँ आप, बस आप देखते जाएँ, ये चेक करते जाएँ। वहाँ देख रहे हो, वहाँ देख रहे हो आप, वहाँ ये मेरे से आते से इतना ज़्यादा। हाँ ये जगह, इस वाली जगह में ना बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ है, बहुत गहरे गहरे गड्ढे हैं। मैं नीचे गिरा था, अभी मैं कपड़े चेंज करके आया हूँ। अब यार बार बार लाइटनिंग गिरी जा रही है, निकलो भाई निकलो यहाँ से। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब सारा कुछ कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।